अभी जो हम लोग देखने जा रहे हैं वो स्क्वायर रूट ऑफ आयोटा, ठीक है। तो आयोटा का स्क्वायर रूट किधर लाई करता है, तो हम जानते हैं कि स्क्वायर रूट nth पावर है किसी भी फंक्शन का या किसी भी नंबर का, पावर 1/n है। तो उसका नंबर ऑफ़ रूट कितना मिलता है, n मिलता है। फॉर एग्ज़ाम्पल रूट 9 है तो इसका दो वैल्यू आता है 3 और -3। तो अगर क्यूब रूट है तो उसका क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है तो 1 ओमेगा एंड ओमेगा स्क्वायर आता है, 3 आता है। तो उसी तरह से आयोटा का स्क्वायर रूट है तो 2 आएगा। तो आई का रूट एक यहाँ लाई करता है, एक यहाँ लाई करता है। दिस इज़ आवर प्लस प्लस, दिस इज़ आवर माइनस माइनस। ये हो गया हमारा माइनस प्लस, ये प्लस माइनस। तो रूट आई यहाँ लाई करेगा और यहाँ लाई करेगा। वैल्यू कितना होगा, तो वैल्यू हो जाएगा 1 प्लस आई बाई रूट 2। और ये हो जाएगा, दोनों माइनस है इसलिए माइनस बाहर कर देते हैं, 1 प्लस आई बाई रूट 2। ये रूट आई यहाँ लाई करेगा। ट्रिकी है, जल्दी में इसको समझना है तो ऐसे ही हम लोग इसको इस तरह से याद रखेंगे। और रूट माइनस आयोटा का भी दो वैल्यू होगा, वो यहाँ लाई करेगा। तो ये वैल्यू कितना होगा, तो ये -1 प्लस आई बाई रूट 2। ये हो जाएगा क्योंकि प्लस माइनस है तो 1 माइनस आई बाई रूट 2। और इसे इस तरह से तो हम लोग याद कर लेंगे। इसको सिंपली याद रखना है तो ये चारों एक स्क्वायर के इस पे होता है, वर्टेक्स पे। और इसके पोलर फॉर्म पे अगर बोले तो आर ई का पावर आई थीटा। तो इसका आर जो हो जाएगा, ऊपर भी मैग्नीट्यूड रूट 2 है, नीचे भी रूट 2 है तो 1 हो गया। तो 1 ई टू द पावर आई एंगल पाई बाई 4 बना रहा है। 1 ई टू द पावर आई पाई बाई 4, ये कितना बना रहा है, तो पाई बाई 4 में ये पूरा पाई ऐड हो जा रहा है। तो ये बनाएगा 1 ई टू द पावर आई 3 पाई बाई 4, पाई बाई 4 प्लस पाई, सॉरी 5 पाई बाई 4। ये दो वैल्यू हुआ। हाँ, इधर से अगर चलेंगे तो ये पाई बाई 2 और ये पाई बाई 4। इसे ऐसे ही बोल सकते हैं 1 ई का पावर आई -3 पाई बाई 4। रूट माइनस आई का देखते हैं वैल्यू, तो वो रूट माइनस आई का ये हो जाएगा 1 माइनस आई बाई रूट 2। इसे पोलर फॉर्म पे 1 मैग्नीट्यूड आई और ये डायरेक्ट -π/4 एंगल बना रहा है, -π/4 आई। और ये कितना बना रहा है, तो ये π/4 और ये 90, तो π/4 प्लस 90। तो 1 इंटू ई का पावर आई π/4 प्लस π/2, 1 ई का पावर आई 3 π/4। तो रूट आई मुझे पता चल गया, 1 प्लस आई बाई रूट 2 प्लस माइनस ई का पावर आई π/4, 1 यहाँ पर तो है ही। और सेकंड हमारा है 1 ई का पावर आई 5 π/4 बोल सकते हैं, इसी को बोल सकते हैं ई का पावर -3 π/4। और रूट माइनस आई का हमारा दो वैल्यू, एक है -1 प्लस आई बाई रूट 2 सेकंड क्वाड्रेंट में, और एक है 1 माइनस आई बाई रूट 2 फोर्थ क्वाड्रेंट में। इसका पोलर फॉर्म अगर बताएं तो वो हो जाएगा 1 ई का पावर आई 3 π/4, और सेकंड वाले का पोलर फॉर्म जो हो जाएगा 1 ई का पावर आई -π/4। ठीक है, इसके बारे में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कम्प्लेक्स नंबर के बारे में।